It's all about humanity. About humanity. हे गाइस, दिस सार्थक एंड यू आर वाचिंग मोटेक्स टेक। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं रिव्यू लॉजिटेक की तरफ से आने वाले गेमिंग माउस का, जो कि है लॉजिटेक का G402 गेमिंग माउस। जानते हैं कि इस माउस में हमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं और कितना अच्छा ये माउस है। तो आइए चलिए जानते हैं इस वीडियो में इसी चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए तो फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं हम इस माउस की अनबॉक्सिंग के बारे में कि हमें माउस के साथ साथ और क्या क्या देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। तो ये रहा इसका बॉक्स और इसके पीछे आप देख सकते हो कि इसकी MRP आप लोगों को दिख रही होगी। और जब हम बॉक्स को ओपन करते हैं तो हमें ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता, सिर्फ हमें हमारा माउस मिल जाता है और साथ ही में थोड़ा सा पेपर वर्क देखने को मिल जाता है। जैसे ही माउस को आप अपने पीसी से कनेक्ट करोगे वैसे ही आप देखोगे कि आपका माउस चलना शुरू हो जाएगा। और मैं आप लोगों को बताऊं तो जो माउस की बिल्ड क्वालिटी वो काफी ज्यादा सॉलिड है और साथ ही साथ इसकी जो केबल की क्वालिटी है वो भी काफी ज्यादा अच्छी है। और जो इन हैंड फील आती है ना माउस को पकड़ के, वो बिल्कुल भी चीप वाली नहीं आती और काफी ज्यादा प्रीमियम फील आती है। जब हम इतना पैसा पे करते हैं किसी माउस के लिए तो जाहिर सी बात है कि हम लोगों को थोड़ी प्रीमियम फील तो आएगी माउस से। एट द एंड आप लोगों को तो पता ही होगा कि यार ये गेमिंग माउस है, लॉजिटेक इसको गेमिंग माउस बोल के सेल करता है। तो इसमें हमें जाहिर सी बात है कि थोड़े से एक्स्ट्रा बटन्स तो मिलेंगे। तो टोटल हमें इसके अंदर 8 बटन्स मिलते हैं, जिसमें से जो हमारे 3 बटन है वो तो नॉर्मल वाले ही है, जैसे कि लेफ्ट माउस बटन और राइट माउस बटन और जो हमारा स्क्रॉल वाला होता है। उसके अलावा हमें 5 एक्स्ट्रा बटन्स मिलते हैं जिसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो यूजिंग अ सॉफ्टवेयर, जो कि लॉजिटेक का अपना G हब करके एक सॉफ्टवेयर आता है। उसको आपको अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल करना होगा और फिर आप इस माउस के जो भी बटन है उसको अच्छी तरीके से कस्टमाइज कर पाओगे। माउस के ऊपर हम लोगों को एक ब्लू कलर की लाइट देखने को मिलती है, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा यार अट्रैक्टिव लगती है और काफी ज्यादा प्रीमियम फील देती है। और जो इसकी लाइटिंग इफेक्ट्स है आप उसको भी कंट्रोल कर सकते हो सॉफ्टवेयर से। एक झलक में सॉफ्टवेयर की आप लोगों को दिखा देता हूं। यहां पर आप काफी कुछ कर सकते हो। इसके अंदर आप लाइटिंग इफेक्ट्स को चेंज कर सकते हो, लाइट की जो ब्लिंक स्पीड है उसको भी चेंज कर सकते हो, एक्स्ट्रा बटन्स में आप एडजस्टमेंट ला सकते हो और साथ ही साथ आप इसके अंदर DPI को भी चेंज कर सकते हो। गेमिंग के अंदर यार एक चीज है जो बहुत ज्यादा यार हेल्पफुल लगी मेरे को इस माउस के अंदर देखते हुए, कि इस माउस के अंदर जो हमें ऑन द गो DPI चेंज करने का जो ऑप्शन मिलता है ना, कि माउस के ऊपर या बटन दबाओ और आपका DPI कम या फिर ज्यादा हो जाएगा। ये चीज यार बहुत ज्यादा हेल्प करती है गेम्स के अंदर। मान लीजिए अगर आप एक शूटिंग गेम ज्यादा खेलते हो तो फिर तो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा अच्छी चीज है। जैसे कि अगर आप PUBG खेलते हो, CSGO खेलते हो, कोई भी ऐसा गेम खेलते हो जिसके अंदर फर्स्ट पर्सन शूटिंग गेम है या फिर थर्ड पर्सन शूटिंग गेम है, ऐसे गेम्स के अंदर ये काफी ज्यादा हेल्पफुल रहता है। अगर आप DPI कम कर दोगे तो फिर जो कैमरा मूवमेंट होता है वो बहुत स्लो हो जाएगा, या फिर आप DPI इंक्रीज कर दोगे तो कैमरा मूवमेंट थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। तो ये चीज जो है ना, ये गेमिंग के अंदर हम लोगों को बहुत ज्यादा बेनिफिट देती है। ये ही नहीं, अगर यार कोई भी ऐसा गेम है जिसके अंदर कैमरा मूवमेंट होता है, जैसे कि GTA भी हो गया, उस चीज के अंदर भी ये चीज हमारे लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहती है। अब दोस्तों बात करते हैं हम थोड़ा सा कॉन्स के बारे में। सारी अच्छाई तो नहीं हो सकती ना हर चीज के अंदर, तो थोड़ी सी बुराई के बारे में बात करते हैं कि इस माउस के अंदर हमें क्या क्या चीज बुरी देखने को मिलती है। तो सबसे पहले बताता हूं कि इसके अंदर हमें RGB इफेक्ट नहीं मिलते। इसके अंदर हम लोगों को एक सिंगल कलर की LED देखने को मिलती है, जो कि ब्लू कलर की। लेकिन ये जो ब्लू कलर की LED है वो काफी ज्यादा यार प्रीमियम फील देती है और बहुत ज्यादा यार अच्छी लगती है माउस के ऊपर। लेकिन एट द एंड अगर आपके जो सेटअप है उसकी थीम के साथ ये मैच नहीं होती है तो फिर तो यार ये थोड़ी एक अच्छी चीज नहीं होगी। हालांकि आप इसकी जो लाइटिंग इफेक्ट्स है आप उसको ऑफ भी कर सकते हो बाय यूजिंग दैट सॉफ्टवेयर का यूज करो, आप लाइट्स को ऑफ भी कर सकते हो परमानेंटली। तो ये काफी ज्यादा अच्छी चीज है कि अगर आपकी थीम के साथ मैच नहीं हो रहा है तो आप इसको ऑफ कर दो। अब जैसे मेरी थीम देखो अभी ब्लू है तो मैं इसको ब्लू के ऊपर सेट कर दूंगा। अगर मेरी थीम जैसे रेड है तो मैं उसको ऑफ कर दूंगा, ठीक है। तो मैं अपनी थीम को वैसे चेंज करता रहता हूं, आप लोगों को तो पता ही होगा। इस माउस के अंदर हमें ब्रेडेड केबल नहीं मिलती है, देनी चाहिए थी यार। थोड़ा सा महंगा ही माउस है तो इसके अंदर ब्रेडेड केबल अगर मिल जाती तो ज्यादा अच्छी चीज रहती। बट फिर भी एट द एंड मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि जो इसकी माउस की जो केबल की क्वालिटी है, भले ही ब्रेडेड नहीं है बट फिर भी काफी ज्यादा अच्छी है। और मैं ये मानता हूं उसके अंदर आप लोगों को बिल्कुल भी इशू नहीं आएगा। ब्रेडेड दे देते तो अच्छा रहता, बस ये बात मैंने थोड़ी सी मेंशन इसके साथ कर दी। अब बात करते हैं इस माउस के हम प्राइस के बारे में। तो लगभग 2000 रुपए से लेके 2200 रुपए के आसपास में ये माउस आप लोगों को मिल जाएगा। बहुत ही ज्यादा यार अच्छा माउस है, मेरी तरफ से यार फुल रिकमेंडेशन है। काफी ज्यादा यार हेल्पफुल रहता है। जो इसके अंदर हमें एक्स्ट्रा बटन्स मिलते हैं, ये चीज गेमिंग के अंदर काफी ज्यादा हेल्प करती है। अलग अलग तरीके से आप इसको गेम्स के अंदर असाइन कर सकते हो, तो
ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगी मुझे इस माउस के बारे में। तो अगर इस माउस को बाय करने में इंटरेस्टेड हो तो लिंक आप लोगों को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप इसको बाय कर सकते हो। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, क्योंकि हम ऐसी बहुत ज्यादा अच्छी वीडियोस बनाते रहते हैं और काफी ज्यादा बड़े बड़े रिव्यू आप लोगों के लिए मैं लाता रहता हूं। तो मेक श्योर कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो दैट्स इट फॉर नाउ गाइस, आई विल कैच यू इन द नेक्स्ट वन।